बोट लॉन्च करने जा रहा है अपनी एक और स्मार्ट वॉच डेल्टा। इसमें आपको मिलता है 1.3 इंच की फुल टच LCD राउंड डिस्प्ले और हार्ट रेट सेंसर, SpO2 एंड स्लीप मॉनिटरिंग, बहुत सारे मल्टी स्पोर्ट्स मोड एंड आपको इसमें आगे के 2 दिन का वेदर फोरकास्ट भी मिल जाएगा। इसकी 7 डेज की बैटरी लाइफ है जो कि मुझे बहुत कम लगी। इंटरफेस की बात करें तो आपको इसमें 3D लुक मिलने वाला है और इसमें आपको 300 प्लस वॉच फेसेस भी मिल जाएंगे। मोबाइल के सारे नोटिफिकेशन भी आप वॉच पर ही पा सकते हैं। और अब बात करते हैं इसकी सेल डेट एंड प्राइस की, तो आपको ये 2499 की फ्लिपकार्ट पर 19 जुलाई दोपहर 12 बजे मिल जाएगी। थैंक यू।